الرحمن الرحيم باب في حب أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن موفل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم ومن آذاهم فقد آذاني ومن آذاني فقد آذى الله ومن آذى الله فيوشك أن يأخذه عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم قال عمران فلا أدري أذكر بعد قرني مرتين أو ثلاثا ثم إن بعدكم قوما يشهدون ولا يستشهدون ويخونون ولا يؤتمنون وينذرون ولا يوفون ويظهر فيه مسلما وقال خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يبيع قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفا صحابہ کرام کی محبت کا بیان جب پیمانۂ محبت لبریز ہو جاتا ہے تو وہ چھلکتا ہے اور آس پاس جو اس سے متصل چیزیں ہیں ان کو بھی اس سے فائدہ پہنچتا ہے. جب محبت اللہ کی اور اس کے رسول کی پوری طرح دل و دماغ میں پیدا ہو جاتی ہے تو ظاہر ہے کہ ان سے تعلق رکھنے والوں اور ان سے نسبت رکھنے والوں سے بھی محبت پیدا ہو جاتی ہے. کیونکہ پہلے تو محبت کا ایک گویا کہ بیج تھا دل میں پڑا, ایمان لائے اللہ پر اس کے رسول پر, پھر وہ ایمان یا وہ بیج برگ بار لانے لگا, یہاں تک کہ پورا وہ تناور درخت بن گیا. تو ظاہر ہے کہ جب تناور دلخ بن گیا, پھل اس میں لگ گئے, تو آس پاس کے لوگ اس کو کھاتے ہیں, اس سے فائدہ, اس کے سائے سے فائدہ ہوتا ہے, اس کے سائے میں آ جاتے ہیں, جتنے قریب کے لوگ ہیں سب اس کے سائے میں آ جاتے ہیں. تو جب یہ محبت کا درخت تناور ہوتا ہے تو نسب اور نسبت رکھنے والے جو اہل ہوں وہ سب اس کے سائے میں آ جاتے ہیں. جس میں سے ایک کا بیان کل ہوا تھا پرسوں, اہل بیت کا, کہ اہل بیت کو نسب کا تعلق بھی ہے اور نسبت کا تعلق بھی. اور صحابہ کرام کو اگرچہ سب کو ان میں سے نسب کا تعلق نہیں ہے لیکن نسبت کا تعلق ہے, وہ بھی اس میں شامل ہیں, اس لیے ان سے بھی محبت ایمان کا تقاضا ہے. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کا بھی تقاضا ہے. اگر کسی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے تو آپ کے گھر والوں سے بھی ہوگی, اور گھر والوں میں بھی خواتین امہات المومنین سے بھی ہوگی, اور گھر کے بچوں سے بھی ہوگی, حضرت فاطمہ اور دوسری صاحبزادیاں اور ان کے صاحبزادگان
उनसे भी होगी। इसी तरह जिन हजरात ने आपके हाथ में हाथ दिया, अपनी जान और अपने माल को आपके लिए लगाया और अपने को जोखिम में डाला दीन की खातिर, रसूल पाक अलैहिस्सलाम की खातिर, उनसे भी मोहब्बत ईमान का तकाज़ा है। अगर हमारा दिल उन हजरात की मोहब्बत से खाली है तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे दिल में ईमान अभी तक सही तौर पर जागृत नहीं, वरना यह हो ही नहीं सकता कि साहबे इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन से मोहब्बत न हो। और ये मोहब्बत जो है इसका मुतालबा भी किया गया है, यानी एक तो फितरी और तबई बात है और दूसरी तरफ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म भी दिया है, जो उनसे मोहब्बत करेगा वो मुझसे मोहब्बत की वजह से मोहब्बत करे, और जो उनसे बोग रखेगा वो मुझसे बोग रखने की वजह से बोग रखेगा। हमारे हजरत माना फरमाया करते थे कि अगर कोई ये कहे, कोई बहुत बड़ा आलिम, मसलन हजरत मुजद्दद अल-फिस्सानी रहमतुल्लाह अलैह, जिनका इतना नाम इतना काम रोशन है, अगर कोई ये कहे कि उन्होंने किसी की तरबियत ही नहीं की या तरबियत कर ही नहीं पाए, सिर्फ एक आज आदमी उनको मानते थे, उनके मानने वाले था ही नहीं, तो क्या ये बात सही होगी और काबिल कबूल होगी? हजरत भी जल्दी से आपको जाने दीजिए, हमारे हजरत मौलाना दुनिया में नहीं रहे। अगर कोई कहे हजरत मौलाना ने पूरी जिंदगी काम किया, इतनी किताबें लिखी, इतने दिन तकरीरें की, इतने रमजान यहाँ गुजारे, लेकिन तैयार दो फर्द को भी नहीं कर पाए, बमुश्किल एक दो बस, तो क्या ये बात कोई कबूल कर लेगा? कोई नहीं कबूल लेगा। बल्कि हमारे हजरत मौलाना फरमाया करते थे, अगर नदवे के मुतालिक कोई कहे कि नदवे से आज तक आलिम नहीं पैदा हुए और नदवे ने उलमा नहीं तैयार किए, तो मैं उस पर इजाला हैसियत उर्फी का मुकदमा दायर कर दूंगा। इतनी हम इतना बड़ा झूठ बोलते हैं, तब से नदवा कायम है, कितने उलमा व फजला, कितने अहले दावत व अजीमत माशाल्लाह वहां से निकले, कितने साहिबान कलम जिनके कलम की आज बाहर सारी दुनिया में देखी जा सकती है, अब तुम ये बात कहते हो? यही लफ्ज कहते थे कि इजाला हैसियत उर्फी का मुकदमा दायर। ऐसे ही अगर कोई ये कहे खुदा ना खास्ता कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम के ज़ेर तरबियत रहकर जमात तैयारी नहीं हुई, चंद अफराद थे, तो उससे ज्यादा बेअकल दुनिया में कोई पैदा हुआ? अगर इसको जरा एहतियात से कहा जाए, वरना उससे ज्यादा कोई दुश्मन रसूल कोई पैदा हुआ? अगर ये कहा जाए तो भी गलत नहीं होगी, तो अल्लाह के रसूल से दुश्मनी है, मोहब्बत नहीं है कि ये बात कही जाए। हालांकि रसूल पाक अलैहिस्सलाम का तो आलम ये है और अंबिया इकराम का सबका यही मकाम होता है, लेकिन फिलहाल फिलकर रसूल फ़ज़लल्लाह बादहुम अला बाद, दर्जात है सबके, बाजों को बहुत मकाम में बुलंदी है अल्लाह ताला अल्लाह फरमाता है। तो रसूलों का हाल भी ये होता है कि जो उनके पास एक लम्हे के लिए भी ईमान के साथ आ जाए तो उसकी काया पड़ जाती है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में है कि जब वो जादूगर जिनको फिरौन ने जमा किया था मूसा के मुकाबले के लिए, हजरत मूसा के पास आए, हजरत मूसा ने अपनी लाठी डाली और उन्होंने अपनी रस्सियां पहले ही डाल दी थी, रस्सियां डाल दिए थे, बांस फेंक दिए थे, अब बड़े बड़े जहर और सांप से पूरा मैदान भर गया। हजरत मूसा भी हमंदर देख के जरा सा झिझके और पीछे को हटे, अल्लाह ताला ने कहा मूसा डालो, तुम्हारे आदमी ये लठिया है, जरा डालो तो भी फिर देखो तमाशा। अब जो हजरत मूसा ने डाला तो थोड़ी ही देर में मालूम हुआ पूरा मैदान साफ, ये छोटी सी लाठी, वो बड़े बड़े बांस और बड़ी बड़ी रस्सियां जो सांप की शक्ल में नजर आ रहे थे सब निकल गई। तो सारे जादूगर समझ गए कि मामला जादू का नहीं, इसलिए वो जादू के फल से वापस थे, कहते थे कि अगर ये जादूगर होते तो ये करते, ये करते, समझ गए कि हमारे इल्म से क्या चीज ताल्लुक करती है।
ये वो इल्म नहीं है, कुछ और है, बस उनका मामला कर। हजरत मूसा से कहा, हजरत आप कहें क्या ही बताइए। तो उनका मैं अल्लाह का पैगंबर हूँ। तो उन्होंने कहा ठीक है, हाथ बढ़ाइए, मैं इस्लाम लाता हूँ। वो साहिब ईमान हो गए दो लम्हे में, और हजरत मूसा की सोहबत से किधर की मिली उनको ईमान के बाद थोड़ी देर। फिरौन बैठा वो मंजर देखा कि खेल हो गया, तो उसने वहीं से पुकार के कहा, ये क्या मिली भगत है तुम्हारी, पहले से तुम्हारा मन होता है कि पैक्ट हो गया था, यहाँ आए तो तुमने उसी का मुजाहरा किया है जो पहले से तय करते आए। अच्छा, हम समझ लेंगे तुम सब उल्टा लटका देंगे, पैर हाथ कटवा देंगे। तो उस पर जादूगरों ने क्या कहा, तकवी मान तकौर इन नमा तकवी हाजिर हया, जो जी चाहे कर लो, हम तो ईमान ला चुके हैं। ये मकाम कब पैदा होता है, बड़े मुजाहिदों के बाद पैदा होता है। अगर आदमी ईमान लाए और मुसीबत में आने लगे दम से, तो अच्छे अच्छे डगमगा जाते हैं। लेकिन ये नबी की सोहबत का असर होता है कि एक लम्हे में उसको वो मकामात उसके तय हो जाते हैं जो बड़े बड़े मुजाहिदे करने वालों और रियाजतें उठाने वालों के नहीं कर सकते। इसीलिए हजरत मूसा की थोड़ी सी सोहबत के अगर दिखा दिया, उन्होंने कहा जो चाहो कर लो, ये जिंदगी खत्म कर दोगे, असल जिंदगी तो बाद में आने वाली है, उस पर क्या करोगे। तो जब हजरत मूसा की सोहबत का ये असर है, तो रसूल पाक अलैहि सलातो वसलाम की सोहबत का क्या असर होगा, इसका अंदाजा आप लगाएं। उसके बाद सहाबा के मुतालिक दिल में कोई ख्याल आए, तो जाहिर है कि हमारे ख्याल फासिद का नतीजा है, न कि सहाबा के फसाद का। फसाद हमारे अंदर है, फसाद उधर नहीं है, खराबी हमारे अंदर है, खराबी वहां नहीं है। लेकिन जब आदमी के अंदर खराबी होती है, तो बाज़ औक़ात अपनी खराबी दूसरे में देखता है। इसीलिए बाज़ हज़रात ने भी कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर ख्वाब में देखे और अच्छी हालत में न देखे, तो ये उसका अक्स है जो उसके अंदर है, यानी जो वो खराब आदमी है उसका अक्स वहां जाहिर हो रहा है। क्या आपको अच्छी हालत में नहीं देखा, ये खुद खराब है, इसके अंदर खराबी है कोई। ऐसी मामला हम अपने अंदर खराबी रखते हैं और मंसूब कर लेते हैं कि सहाबा कराम आम आदमियों की तरह थे, वो भी आदमी थे, हम भी आदमी हैं। ये बात कहने में तो सही है, आपके अब्बा भी आदमी, आप भी आदमी, आपके उस्ताद भी आदमी, आप भी आदमी, सब। लेकिन अब्बा की इज्जत क्यों करते हैं? बहुत सी वो बातें अपने बाप की तरफ से आप देखते हैं जिसको आप बुरा भी समझते हैं बाल औकात, लेकिन कहते हैं अब्बा हैं इसलिए हम कुछ नहीं कहेंगे। वो भी आदमी, आप भी आदमी, लड़ जाइए उनसे, टक्कर लीजिए अपने बाप से, अपने दादा से, अपने चचा से, अपने उस्ताद से, ऐसा क्यों करते हैं? हालांकि इसमें कुछ इजाजतें भी हैं, और सहाबा इकराम का तो अल्लाह ने वो मकाम उनको अता फरमाया है कि तमगा दे दिया रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह उनसे राजी हो गया, वो अल्लाह से राजी हो गए। अब आप क्या करेंगे? अल्लाह से वो राजी, वो और अल्लाह उनसे राजी, दोनों एक दूसरे से राजी, हम बीच में कौन बोलने वाले होते। जैसे शेख शरफुद्दीन यहया मरीदी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है एक जगह तौहीद के बारे में, कि अगर अल्लाह ताला अपने बंदे जो नहायत मकबूल हो, उसका महबूब हो, सिद्दीकियत के मकाम पर फायद हो, उसकी आंख की पुतली कब्बे को खिलाए, और तीसरा एतराज करे कि अजीब बात है, इतना बड़ा अल्लाह का महबूब बंदा और उसकी आंख की पुतली कौवा खा रहा है, तो ऊपर से सदा आती है सिद्दीक सिद्दीक मन जाव जाव मन ई फजूली पीस, सिद्दीक भी मेरा और कौवा भी मेरा,
ये बीच में बोलने वाला कौन, आप कौन होते हैं त्रास करने वाले। ऐसे ही जब अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि हम उनसे राजी और वो हमसे राजी, तो हम गलत तसव्वुर रखने वाले कौन, इसलिए कि हमारे तसव्वुर पे पकड़ हो सकती है अगर हम अपने जहन और अगर हमने कलम से लिख भी दें और जबान से कह भी दें तो फरिश्ते तो नोटी कर रहे हैं। और अल्लाह की यहां पढ़ाई है कि इसलिए इस मामले में बड़े एहतियात की जरूरत है, हमसे एहतियात नहीं होती। सहाबा के बारे में क्योंकि बहुत सी ऐसी जमातें हमारे यहाँ पाई जाती हैं जो इस तरह के ख्यालात में मुबतला हैं, बास तो जैसे शिया हजरात हैं तो उनके यहाँ तो ये रिवायत ही है कि इरसदत सहाबत कुल्लुहुम अजमाउन इल्ला खमसा और सिक्सा और सबाल अख्तिलाफ रिवायत ही कि सारे सहाबा मुर्तद हो गए थे सिवाय चार पांच के। वही बात है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलबियत ही नहीं कर पाए जो ये चार बच्चे में, और जो इतना नहीं कहते वो बाद वो कोताहियां जो सहाबा इकराम में नजर आ जाती हैं उसको देखकर ये कहने लग जाते हैं कि सहाबा से भी गलती, वो भी आदमी थे, गलतियां होती हैं जिस तरह हमसे गलती होती, चोरी के वाकयात बाद मिल जाते हैं, बाद और दूसरी चीजों के वाकयात मिल जाते हैं, उसको देखकर हमने बाद नौजवान ये कहने लगते हैं कि सहाबा से गलती भी है, गलती है, ये सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? एक बात समझ लें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कयामत तक भी नमूना बनाकर भेजा गया है। لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر। और इंसान के अंदर अल्लाह ताला ने दो चीजें रखी हैं, अच्छी सिफात बुरी सिफात, दोनों चीजें हर इंसान के अंदर हजरत आदम से चला रहा है, इसलिए हदीस में आता है गलती आदम से हुई उनकी औलाद भी करेगी, भूले आदम उनकी औलाद भी भूलेगी, तो ये तो होता रहेगा। तो मालूम है ये तो हर इंसान की सिफत है, तो इससे चाहे साहबा हो चाहे ताबीन हो चाहे औलिया हो चाहे आम आदमी हो सबसे होगी खता, सबसे होगी, कोई इंसान ऐसा पैदा ही नहीं हुआ जिससे खता ना हो, तो इसमें तो मालूम खता न सब बराबर है। तो अब नमूना जब रसूल पाक अलैहिस्सलाम को बनाया गया तो आपसे तो खता ना साजे हो ही नहीं सकती, और कहा ही जा रहा है कि आप कामिल नमूना है, तो कामिल नमूना कैसे सामने आ सकता है? इसलिए कि इंसान का ये पहलू कैसे हमको मालूम होगा कि गलती जब वो करता है तो क्या करे, तो रसूल पाक अलैहिस्सलाम से तो गलती नहीं हो सकती, तो अल्लाह ताला ने सहाबा की जमात को रसूल पाक अलैहिस्सलाम के साथ रखा इसीलिए कि वो जो गोशा है जिंदगी का उसमें सहाबा इकराम का नमूना सामने, वरना सहाबा से भी इस तरह की खताओं का सुदूर नामुमकिन था, ये कराई गई है ताकि ऐसी खता करने वाले के लिए नमूना सामने आ जाए। हजरत अबू लुबाबा से गलती हो गई, उन्होंने अपने को मस्जिद नबवी के खंभे से बांध दिया और मुसलसल खुद बांध लिया और कहा जब तक मेरी तौबा कबूल नहीं हो जाएगी अपने को बांध रखू, यहां तक के लोगों ने आकर कहा आपकी दुआ तौबा कबूल हो गई है, कहा ना अपने हाथ से नहीं खोलूंगा, हजरत खुद आए अपने हाथ से खोलें। फिर रसूल पाक अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए अपने हाथ से खोला तो अब समझ में आ गई इससे बात कि नमूना किसमें है सहाबा इकराम, गलती के बाद जो कैफियत पैदा होती है उसमें नमूना है, न कि गलती में। लोगों ने उसको गलत समझ लिया, समझ बैठा कि उनसे भी गलती होती थी, हमसे भी गलती होगी, तो उनसे गलती होती थी ऐसी तौबा करते थे वो, कि हदीसों में आता है हजरत माईद वगैरह के सिलसिले में कि उन्होंने ऐसी तौबा की है अगर पूरे शहर को ये तौबा दे दी जाए तो सबके निजात के लिए नवस्यात हूं लकफर हूं, अगर पूरे शहर पर बाल दिए मगर पूरे मदीने पर बाल दी जाए तो सबकी निजात का जरिया बन जाए ऐसी तौबा, और एक नहीं सारे साहबा जिनसे इस तरह के मामला
सामने आए हैं उनकी आप जिंदगी उठाकर देख लीजिए, तो यही मालूम होगा कि उन्होंने उसके बाद ऐसी तौबा की कि अल्लाह ताला ने उनको बहुत ऊंचा मकाम दिया, इससे मालूम हुआ। और सहाबा इकराम को रसूल पाक अलैहिस्सलाम की जो सोहबत अल्लाह ताला ने अता फरमाई उसके जरिए से अल्लाह ताला ने उनको वो मकाम अता फरमाया है कि बड़े से बड़ा कुतुब हो, बड़े से बड़ा वली हो, बड़े से बड़ा अपने जमाने का शेख अदना से अदना सहाबी के बराबर नहीं हो सकता। यहाँ तक ये सराहत लिखी है कि वो सहाबी जिन्होंने अल्लाह के लिए दो रकअत नमाज भी कभी नहीं पढ़ी, सिर्फ नबी पाक अलैहिस्सलाम को देखा और ईमान कबूल किया और उसी वक्त तीर आकर लगा और शहीद हो गए, उनका मकाम भी सबसे बुलंद है। यहाँ तक शेख अब्दुल कादिर जिलानी और जितने हजरत मुइनुद्दीन चिश्ती और जितने बड़े बड़े जिनके हम नाम लेते हैं उन सब से उनका मकाम बुलंद है, क्योंकि नबी की सोहबत उनको थोड़ी देर के लिए हासिल हुई। और ये नबी की सोहबत एक ऐसी चीज है जिसका कोई बदल नहीं, बदल है ही नहीं, जैसे रमजान का बदल नहीं है, जमाने के एतबार से रमजान का बदल नहीं। कोई गैर रमजान में इबादत करे तो रमजान जैसा सवाब उसको नहीं मिल सकता, ऐसे ही कोई किसी मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ ले उसको हरम जैसा सवाब नहीं मिल सकता, वो हरम के साथ खास। अब अगर कोई दावा करे नहीं हमारी मस्जिद में सवाब नमाज पढ़ने से हरम का सवाब मिलता है तो इस्लामी हुकूमतों से सजा दी जाएगी। बाद कम अकल किस्म के लोग इस तरह के दावे भी कर बैठते हैं। इसी तरह कोई कहे कि मुहर्रम में भी जो नमाज पढ़ी जाती है वो रमजान से ज्यादा सवाब रखती है, दिखाई की जाएगी, सिर्फ रमजान के साथ इस बात खास है। इसी तरह हरम के साथ यही मसला है जमातों में। सहाबा को रसूल पाक अलैहिस्सलाम की जो सोहबत हासिल हो गई उससे उनको जो मकाम मिल गया आप किसी को मिल ही नहीं सकता, इसलिए आप कोई देख नहीं सकता रसूल पाक अलैहिस्सलाम को, जब नहीं देख सकता तो वो मकाम हासिल हुआ वो खत्म हो गया, तो वही पाबंदी लगा दी गई सहाबा के साथ खास है। तो सहाबा को एक तो सोहबत का बदल कोई चीज नहीं है और फिर नबी पाक अलैहिस्सलाम की सोहबत, इसीलिए सहाबा इकराम में चंद बुनियादी सिफात फौरन पैदा हो जाती थी जिनको इस हदीस में बयान किया गया, अगर गौर करें तो मालूम हो जाता है क्या वो बुनियादी सिफात है जो सहाबा इकराम के अंदर पैदा हो जाती थी। इस अंदाज से हदीस पर गलबन गौर नहीं किया गया कि हजरत इमरान हुसैन रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया सबसे बेहतर सदी मेरी सदी है फिर मेरे बाद, यानी एक तो सहाबा जिस दौर में थे वो सबसे बेहतर दौर है, फिर सहाबा के बाद ताबईन वो सबसे बेहतर दौर है, फिर तबे ताबईन वो भी बेहतर दौर है, फिर उसके बाद क्या होगा। अब ये है गोया के सहाबा के अंदर क्या बात पैदा हो जाती थी वो यहाँ बयान कर दिया गया। रसूल पाक अलैहिस्सलाम की सोहबत में पहुंचे जिनके बारे में आमतौर का उदूल उदूल जाती यानी उनके अंदर से खोट और झूठ ये बिल्कुल निकल जाता था, झूठ उनकी जबान पर कभी आ ही नहीं सकता। तो रसूल पाक खासतौर से रसूल पाक अलैहिस्सलाम गलत बात कहें ये किसी सहाबी से नामुमकिन है, इस पर पूरी उम्मत का इत्तेफाक है। इसीलिए अगर सहाबी कोई बात बयान कर दे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो फिर ये भी नहीं देखा जाता है कौन सहाबी, और उनके बाद अगर कोई बयान करे तो देखा जाता कि बयान करने वाला कैसा है, झूठ बोलने वाला तो नहीं है, गलत काम तो नहीं करता, ये तो नहीं करता, वो तो नहीं करता, सहाबा में नहीं देखा जाता। जिस सहाबी ने भी जब भी कह दिया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बस मान, फिर उसके बाद क्या सिफात पैदा हो जाती थी, एक तो झूठी गवाही का उनके यहां कोई सवाल ही नहीं पैदा होता, झूठी गवाही का कभी सवाल ही नहीं पैदा होता, और खयानत नाम की कोई चीज उनके यहां नहीं थी।
और इसी तरह जो बात कहते थे वो पक्की कहते थे, जबान से जो निकल गया वो पत्थर की लकीर। ये नहीं कि इनसे कुछ उनसे कुछ उनसे कुछ उनसे कुछ, और अल्लाह से कुछ कहा और फिर मुकर गए, तो ऐसे लोगों ने नजर मानी कि इतने हम रोजे रखेंगे, इतनी नमाज पढ़ेंगे, फिर पूरा नहीं किया। जब ठीक हो गया मामला, पूरा नहीं किया। और दूसरे के राहत और आराम तलबी नहीं होती थी साहब, ये एकदम से गोया की सिफात पैदा हो जाती। इसीलिए एक ताबेई ने अपने शागिर्दों को मुखातब करते हुए कहा कि सहाबा का मामला बिल्कुल अलग था, वो तो बस सोहबत नबी में गए तो उनके दिल में एक ऐसी चीज बैठ जाती थी, वक़र अपने कुलूबीन, दिल की गहराइयों में एक ईमान यकीन की कैफियत वो जाकर ठहर जाती। इसका नतीजा ये था कि भागे भागे कि अगर तुम उनको, उसका नक्शा यूं खींचा उन्होंने कि अगर तुम उनको देख लेते तो पागल समझते। बस ये अंदाजा लगा लीजिए कि अगर तुम उनको समझ देखते तो दीवाना समझते। इधर भागे जा रहे हैं, इधर भागे जा रहे हैं, जहां सुना कि यहां जरूरत है हमारी, चलो। न बीवी की परवाह, न बच्चों की परवाह, और बच्चे और बीवी भी उनकी सबकी ऐसी हो गई, वो भी नहीं रोकते किस तरह। इधर जिहाद औरत, इसी तरह इसीलिए हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला ने बात फरमाई थी, एक शख्स आमने सामने फौज खड़ी हुई थी, एक शख्स निकला सब चीरता हुआ और उस मुकाबिल की फौज में कूद गया, तो लोगों ने कहा अजीब आदमी अपनी जान को जबरदस्ती हलाकत में डालता है। हदीस में और कुरान में आता है लातुल कुबे आईदी को मिला तहलुका, जाए पड़ी अपने हाथों से अपने आप को हलाकत में मत डालो। अजीब आदमी, अभी लड़ाई शुरू नहीं हुई और या अपने अपने ही हिस्से में रहना चाहिए, लेकिन कूद के आया और उसमें चला गया। तो हजरत अबू अय्यूब ने कहा ठहरो, क्या गलत इस्तेशार करते हो आज से तुम लोग, ये आयत हमारे लिए नाजिल हुई। और फिर उन्होंने कहा कि हम लोग अंसारी हैं सब, खेती बाड़ी वाले, जब रसूल पाक अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और हमने आपका साथ देना शुरू किया तो हमारी खेतियां कमजोर पड़ गई, इसलिए हम जोत नहीं पा रहे हैं, बो नहीं पा रहे हैं, वक्त दे नहीं पा रहे हैं, तो खेतियां हमारी कमजोर हो गई। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत से मददगार पैदा हो गए तो हमने मीटिंग की अंदर और कहा कि अब तुम माशाल्लाह बहुत काम करने वाले पैदा हो गए, जरा सा अपनी खेतियां ठीक कर लें फिर दीन के काम में लगेंगे। पहले खेतियां ठीक कर लें, गौर से सुन लीजिएगा, पहले खेतियां ठीक कर लें फिर दावत के काम में लगेंगे और दीन के काम में लगेंगे। उस पर याद नाजुक हुई कि अपने हाथ से अपने आप को हलाकत से मन पाल लेंगे। ये हलाकत में डालना है कि खेतियों में अपने आप अपने वक्त को लगाओ, बस लगे रहो तुम लोग। इसलिए तुमको जो मकाम मिला है, जिसका मकाम बुलंद होता है, उसकी जिम्मेदारी भी उसकी बड़ी है। तो सहाबा इकराम को अल्लाह ताला ने ये मकाम दिया, इसीलिए उन्होंने कहा तुम उनको देखते तो पागल समझते, दीवाना समझते, और अपने शागिर्द को मुखातब करते हुए कहा कि अगर वो तुमको देख लेते तो बेईमान समझते। तो ये उस वक्त की बात है, अब आगे क्या कहा जाए। हम लोग अपने बारे में सोच लें कि हम लोगों का शुमार किसमें है। जब उस दर्जे उस जमाने के लोगों को सहाबा कराम देखकर बेईमान कहते तो हम किस खाने के शुमार में, क्या दीन नाम की कोई चीज है ही नहीं। जो दीन का काम कर रहे हैं वो अगर देखे जाए तो सही मानों में दीन का काम नहीं कर, और जो लगे ही नहीं है उनका तो कुछ पूछना नहीं। तो इसलिए सहाबा कराम को अल्लाह ताला ने इंतखाब किया था। अगर शाह वलीला साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि अंबिया इकराम की जो बेसतें होती थी वो मुफरदा होती थी, लेकिन रसूल पाक अलैहिस्सलाम की बेसत मकरूना है। और उसकी जो शरह थी उसमें से एक बात ये फरमाई कि अंबिया खुद आते थे, खुद मेहनत करते थे, लेकिन उनके साथ जरूरी नहीं था कि जमात भी तैयार हो जाए, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने पूरी जमात अता फरमाई। जैसा निकाल तकमील उस्वे रसूल के लिए ये जमात उठाई गई,
ताकि उसमें भी नमूना उस गोशे जिंदगी में और नाहिये जिंदगी में भी सहाबा इकराम का नमूना सामने आ जाए, ताकि किसी को कहने का मौका रहे कि अगर हमसे गलती हो जाए तो क्या करें, सहाबा वाली तौबा करो, जितना उसने उससे उनके करीब पहुंच सको उतना पहुंच जाओ। तो इस वजह से सहाबा इकराम का मामला इतना गैर मामूली है कि आदमी को सिलसिले में बड़ी एहतियात की जरूरत है। इसलिए आदमी एक मौका ये फरमाया कि वक्त इस्लाम की खिदमत की है, वो वक्त ही ऐसा था कि जरूरत थी कि लोग इस्लाम की खिदमत करें। ऐसे में जब काम किया जाता है तो कदर बढ़ जाती है। जैसे कहते हैं ना, दोस्त मौके पर पहचाना जाता है, जब वक्त पड़ने पर पहचाना जाता है, वरना सारी दोस्ती ऐसे ही हवा में उड़ जाती है। जब परेशानी का वक्त आए और दोस्ती को निभाए तो दोस्त समझा जाता है। सहाबा ने किस वक्त रसूल पाक अलैहिस्सलाम का साथ दिया, जब सारी दुनिया मुखालफत पर तुली हुई थी और चिराग इस्लाम को गुल कर देना चाहते थे। अगर सहाबा इकराम की ये नुसरत और ये मदद और उनकी दीन की खिदमत ना होती तो आज हम यहाँ बैठे ना होते। इसको फैल है सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन का। तो इसलिए हर उम्मती पर यह लाजमी है कि सहाबा की कदर करे, मोहब्बत दिल में अपने रखे। सहाबा कराम फरमाया आपने, देखो भाई अल्लाह को याद रखो, अल्लाह का ख्याल रखो मेरे सहाबा के बारे में, मेरे बाद उनको निशाना मत बनाना, मेरे बाद उनको निशाना मत बनाना। आपके दिल पर याक्स पड़ गया था कि ऐसी जमातें पैदा होने वाली हैं जो सहाबा इकराम को निशाना बनाएंगे, हदफ मलामत बनाएंगे, इसीलिए आपने बात फरमाई। और फिर आपने इतनी वाज़ह बात फरमा दी, फमन अहब्बहुम फबिहुब्बी अहब्बहुम, जो उनसे मोहब्बत करेगा वो मेरी मोहब्बत की वजह से उनसे मोहब्बत करेगा, वमन अबगज़हुम फबिबुग़्ज़ी अबगज़हुम, और जो उनसे बोग रखेगा वो मेरे मुझसे बोग रखने की वजह से उनसे बोग रखे। और बात है एक मरतबा हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ फरमा थे, तो आपने उनकी तरफ मुखातब करते हुए उनसे मुखातब करते हुए फरमाया कि मियां सलमान देखो मुझसे बोग न करना। हजरत सलमान चौंक गए, ये वो हजरत सलमान है जिनके बारे में आपने इससे पहले फरमाया सलमान उमिन्ना हलल भाई, सलमान मेरे घर के कर्ज। और इससे और बहुत सी बशारतें हमने सुनाई थी। उसके बाद एक मौके साहब ने ये फरमा दिया, का हजरत कैसे है, आप ही की वजह सब कुछ मिला है, जो कुछ है सब आपका है। तो उनका देखो अरबों से बोग न करने लगना कि मुझसे बोग करने लगो, अरबों से बोग न करने लगना कि मुझसे बोग करने लगो। इसमें ईरान की पूरी तारीख आ गई है। यह हदीस अजीब गरीब है, हजरत सलमान ईरान के हैं और ईरान में शियत फैली है इसी वजह से कि उनको अरबों से बोझ था। पूरी अगर तारीख पढ़ी जाए ईरान की तो ये मालूम होता है कि अरबों से बोझ रखने की वजह से उन्होंने शियत अख्तियार की। अगर तुम्हारा का बहाना है, लेकिन अरबों से नफरत थी ईरानियों को हमेशा से रही, और हजरत उमर से सबसे ज्यादा, क्योंकि फतेह किया उन्होंने ईरान को, बात है ईरान है उन्हीं के जमाने फतेह हुआ, तो उनसे समझा था उनको नफरत। तो मुकाबला करने के लिए पूरी तारीख है, उससे मालूम होता है कि यह चलाई गई बात और अहले बैत की मोहब्बत का ढिनोरा पीटा गया और असलन इसके पीछे अरबों से बोझ था। तो इसलिए बड़ी एहतियात की जरूरत है कि जो रसूल पाक अलैहिस्सलाम के अव्वलीन खादिम हैं उनसे और उनके औलाद से भी बोझ नहीं रखना चाहिए, कि खुदा ना खास्ता ये बात हमारे यहाँ भी डर आए। सहाबा इकराम की औलाद और अल्लाह के रसूल के जो लोग भी खादिम हैं जिन्होंने खिदमत की, इसीलिए अंसार के सिलसिले में आपने फरमाया कि अंसारियों से मोहब्बत वही करेगा जो साहिब ईमान है और अंसार से बोग वही रखेगा जो मुनाफिक है। इसलिए कि अंसार
ये नुसरत ऐसी की है कि आसमान और जमीन ने ऐसी नुसरत नहीं देखी और फिर हमसे बोल रखे, तो इसका मतलब क्या है? अल्लाह के रसूल की वजह से बोल रखता है। हमारे हजरत मौलाना ने एक मरतबा फरमाया, हमारे लखनऊ के जो अंसारी खानदान है ना, मुझे तो इनसे इससे इसलिए मोहब्बत है कि वो यूं अंसारी की औलाद है। हमारे रसूल पाक अलैहि सलातो वसलाम जो मेजबान आलम है उनकी मेजबानी का शरफ इनको हासिल है। रसूल पाक अलैहि सलातो वसलाम सबके मेजबान, उनकी मेजबानी अबू अय्यूब अंसारी को मिली, उन्हीं की औलाद। तो हजरत मौलाना फरमाया मुझे तो इनसे इसलिए मोहब्बत है कि हजरत अबू अय्यूब अंसारी की औलाद। और हदीस में आता है कि उनसे बोग वही रखेगा जो मुनाफिक हो, और जो ईमान वाला है वो उनसे मोहब्बत ही रखे। तो असल में सहाबा कराम को अल्लाह ताला ने जो मकाम अता फरमाया है उसको समझने की जरूरत है, और फिर उसके साथ साथ जो हजरात बद्र में शरीक हुए हैं, फिर जो हुदैबिया में शरीक हुए हैं, उनके मकामात फतह मक्का के मौके पर जो शरीक हुए हैं, जो उससे पहले ईमान लाए हैं, जो उसके बाद ईमान लाए, तरतीब है, वो तरतीब भी आगे आती है। उलमाए किराम की नादिर तकारीर और कलाम शायर बज़ुबान शायर के दो मुनफरिद सिलसिले, निदाउल इस्लाम कैसेट सीरीज और कारवान सकून कैसेट सीरीज, तरतीब व पेशकश अब्दुल मतीन मुनीरी, दारुल मआरिफ, अमीनुद्दीन रोड, मुनीर आबाद, भटकल, यनके, पिन कोड नंबर 5813200, इंडिया। ईमेल का पता मुनीरी